हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ ज़मीर अहमद, एडवांस ऑटो इलेक्ट्रिकल। दोस्तों, आप देख रहे होंगे मेरे पास महिंद्रा जीतो गाड़ी आई है। तो इसके अंदर एक प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और क्लस्टर के अंदर नो स्टार्ट डिस्लेन बोल के कोड बन रहा है। तो हम हमारा जो MX 900 जो टूल है उसकी मदद से किस प्रकार से हम इसको गाड़ी को रिजॉल्व करें और किस प्रकार से हम गाड़ी को स्टार्ट करें, आज पूरा हम डिटेल से आपको बात करेंगे। ओके, देख सकते हैं ये हमारे गैरेज में गाड़ी काम के लिए आई है। तो आज के टाइम में जो हीरो 6 है वो गाड़ी के बहुत सारे सिस्टम होते हैं। जैसे तुम्हारा यूरिया हो गया, यूरिया गाड़ी के अंदर ख़त्म हो गया यानी कंप्लीट बंद हो गया तो क्लस्टर के अंदर आपका वार्निंग देता रहेगा। स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3 का एक सिस्टम होता है। स्टेज 1 के अंदर 2500 किलोमीटर का आता है और 800 किलोमीटर्स का आता है और लास्ट में तुम्हारा डिस्लेन बोल के आ जाता है। तो ये हमारे जो मैकेनिक भाई हैं और जो हमारे गाड़ी के ओनर हैं उनको भी ये चीज़ जाननी रहती है, ये क्यों और किस वजह से आता है। जब भी गाड़ी के अंदर वार्निंग दिखाता है तो क्या करना चाहिए। नियरेस्ट जो भी आपका वर्कशॉप है वहाँ पे जाके सबसे पहले वो दिखाना रहता है। जो भी गाड़ी के अंदर एरर बन रही है, कोई भी गाड़ी ले लो उसके अंदर कुछ भी एरर बनती है तो हमारे क्लस्टर के अंदर पूरा बाकायदा पूरा बताता है। ठीक है, उसका मतलब ये होता है नियरेस्ट जो भी आपकी वर्कशॉप हो या कंपनी हो या लोकल गैरेज हो उस जगह पे जाके प्रॉपर तरीके से डायग्नोस करवा के और प्रॉपर तरीके से जो भी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आ रही है वो रिजोल्व करवाना। आप नहीं करवाएंगे तो बहुत आपको मोटा खर्चा आने का रोल रहता है, क्योंकि गाड़ी बंद हो गई तो कैटलिटिक सेंसर आपका ख़राब हो गया या DPF टैंक ख़राब हो गया, ये बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो मैं आज आपको ये बताता हूँ। देख सकते हैं ये मेरी गाड़ी है महिंद्रा जीतो। ठीक है, इसके अंदर देख रहे होंगे नो स्टार्ट डोजिंग माल फंक्शन का कोड बन रहा है और मैं गाड़ी स्टार्ट करूँगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, सिर्फ गाड़ी क्रैंकिंग होगी, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ, गाड़ी क्रैंकिंग कर रहा हूँ, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है क्योंकि इसके अंदर वार्निंग दिखा रहा था पहले से। स्टेज 1, स्टेज 2 ऐसा दिखाता है कभी भी, कोई भी गाड़ी ले लो। तो हमारे जो ड्राइवर्स भाई हैं उनको उसके बारे में नॉलेज नहीं रहती है, इसके कारण वो देख नहीं पाते हैं। जब मेन गाड़ी प्रॉब्लम आती है उस टाइम पे गैरेज के पास आते हैं। तो मैं ये जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं या मैकेनिक के लिए भी है और टेक्नीशियन के लिए भी है। मैकेनिक का काम ये है, जब भी आपके पास हीरो 6 की जो भी गाड़ी आई तो उसका जो भी डिटेल्स होता है वो कस्टमर को सबसे पहले आप बताओ, ये BS6 गाड़ी है, ऐसी दिक्कत आएगी। जब भी आपके क्लस्टर के अंदर ऐसी कोई दिक्कत आई तो सबसे पहले जहाँ भी आप हो वहाँ नियरेस्ट लोकल गैरेज में आप दिखाओ बोल के हमारा कस्टमर और मैकेनिक का ये पूरा हक बनता है वो उनको समझाना। ठीक है, अब मैं बताता हूँ हमारा MX 900 का कमाल। ये है हमारा MX 900। सबसे पहले मैं जाऊँगा MC चेक के अंदर, जो हमारा डायग्नोस्टिक का इंटरफेस है वो इंटरफेस के अंदर जाऊंगा। अभी मैं जाऊंगा डायग्नोस के अंदर और मैं जाऊंगा ऑटो विन के अंदर जाऊंगा। हमने ये कोशिश किया है इसके अंदर ऑटोमेटिक जो भी ब्रांड है, जो भी गाड़ी है उसका डिटेक्ट करना, ये हमारा सबसे मेन इसका इम्पोर्टेंट रोल है। अभी मैं जाऊंगा महिंद्रा इंडिया के अंदर, विन नंबर के हिसाब से ये ब्रांड को सेलेक्ट कर लिया है। अभी जाऊंगा महिंद्रा इंडिया। अब जाऊंगा मैं सुप्रो है, ये गाड़ी है जीतो सुप्रो, सबका सिस्टम एक ही रहता है 80%। अभी जाऊँगा जीतो के अंदर, इसके अंदर जीतो BS4 और BS6 आ रहा है, BS6 के अंदर जाऊँगा और जो भी इसके अंदर DTC बन रहे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसका विन नंबर भी देख सकते हैं, इसके अंदर आ चुका है। सॉरी, नेटवर्क चाहिए। हाँ, अभी जाऊंगा इंजन मैनेजमेंट के अंदर क्योंकि मेरा फ़ोन के अंदर मैं नेट चला रहा हूँ और उसके साथ साथ फ़ोन आ रहा था, इसकी वजह से नेटवर्क का इशू आया था। अभी जाऊँगा ट्रबल कोड के अंदर। देख सकते हैं SCR इंस्ट्रूमेंटेशन स्टार्ट इन्फॉर्मेशन 1, SCR इंस्ट्रूमेंटेशन स्टार्ट 2, 3, 4 यानी 4 स्टेज तक यहाँ तक आ गई है। क्योंकि स्टेज 2 के अंदर बताता है 800 किलोमीटर से 700 किलोमीटर के बीच में आप चला सकते हो, उससे ज़्यादा आपका हो गया तो ऐसे बहुत सारे वार्निंग आते हैं। हो सकता है जब भी आपके पास मौका मिले BS6 का सारी इन्फॉर्मेशन लें और उसके ऊपर काम करें। अभी मैं DTC एक बार क्लियर करता हूँ, क्लियर करूँ तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी मेरी। देख सकते हैं कोड क्लियर नहीं हो रहे हैं। अभी मैं बैक आऊँगा, जाऊँगा स्पेशल फंक्शन के अंदर और मैं जाऊँगा SCM 5.3 राइट 1
उसके अंदर जाऊंगा। अभी मुझे 50 किलोमीटर एक्सटेंड करके गाड़ी को स्टार्ट करनी है। देख सकते हैं मेरा अभी देख सकते हैं एस सी इंस्ट्रूमेशन 50 किलोमीटर डिस्टेंस एक्सटेंशन। अभी मुझे ये करके इसको रीसेट करके गाड़ी स्टार्ट करनी है। तो देख सकते हैं इसके अंदर बाकायदा सारा कुछ दिखा रहा होगा। अभी मैं जाऊंगा नंबर 4 नंबर 3। एक काम करता हूँ, जितने हैं सब मैं रीसेट कर देता हूँ। नंबर 1 F1 ओके सक्सेसफुल रीसेट। नंबर 2 F2 DPF एड ब्लू भी रीसेट कर देता हूँ ओके। नंबर 3 F3 के अंदर भी कर देता हूँ ओके। नंबर 4 भी कर देता हूँ। मेरा फ़ोन में आ गया तो ये हो जाता है। अभी देख सकते हैं जैसे ही मैं किया इधर 50 किलोमीटर का आ गया है, 50 किलोमीटर एक्सटेंशन हो चुका है। फिर भी मैं एक बार कर देता हूँ। सॉरी मीटर का अभी नहीं होगा, वो बाद में होगा। पहले मैं ECU का कर देता हूँ। नंबर 5 ओके ये हमारा हो चुका है। गाड़ी को बंद करता हूँ, इग्निशन बंद करता हूँ, इग्निशन को ऑन करता हूँ, गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। गाड़ी मेरी कंप्लीट गाड़ी स्टार्ट है, देख सकते हैं। गाड़ी को रेस देता हूँ, गाड़ी मेरी स्टार्ट है, देख सकते हैं। अभी ये डोजिंग माल फंक्शन का कोड बन रहा है। वो जो भी कोड बन रहा है, जिसके भी करंट बन रहा है, उसके हिसाब से मैं वो डायग्नोस करके हमारे मैकेनिक भाई को मैं बता दूंगा। उसके तरीके से वो काम कर सकते हैं। भैया अब मेरा तरफ से तुम्हें इसका रिव्यू देना। अब तुम्हें हमारा स्कैनर लगा है, गाड़ी तुम्हारे पास क्या कंडीशन से ही? गाड़ी पहले हाफ हो गई थी है। हाँ गाड़ी हाफ हो गई थी, टो कर ले को ले लगा गाड़ी। हाँ मैं तुमने अब लाले को आया, लाले का को तुम्हें गाड़ी स्टार्ट कर को हमें कितने सेकंड में गाड़ी स्टार्ट करें? 5 सेकंड में 5 लाख में गाड़ी स्टार्ट हो गया। तो हमारे जितने भी अब क्या है टेक्नोलॉजी, हर दिन नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है। BS6 आने वाले टाइम के अंदर BS7 भी आचे, BS8 भी आचे। क्या है जब गाड़ी हमारे पास आचे वो गाड़ी के पीछे हमें R&D करना। जब तक हमें BS6 हमें BS4 में काम करते हैं 2 साल पहले, BS4 के बाद BS6 आई। अब BS6 आई बोले तो क्या करना क्या नहीं करना समझ में नहीं आता। तो उसका मतलब क्या है, बोलने का मतलब क्या है, जब भी कोई भी गाड़ी आचे, नई गाड़ी कुछ भी आचे, उसके पीछे हमें इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना। अब तुम्हारी इंफॉर्मेशन अच्छी तरीके से होती तो तुम्हें कस्टमर को बोल सकते थे भाई ऐसा आया तो सबसे पहले मेरे पास भाग को तुम्हें या भी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आया तो मेरे पास हो, मैं तेरे को देती हूँ, मतलब एक भरोसे से बोल सकते। तो ये अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ तुम्हें आगे बढ़ना। ये हमारा MX 300 बोल को टूल है, आज के टाइम का इंडिया का सबसे बेस्ट टूल है, बनाने की हमें कोशिश कर रही है। और इंशाल्लाह आने वाले टाइम के अंदर Euro 6 का फ्लैशिंग भी हम इसके साथ देने वाले हैं। ऑलरेडी इसका सॉफ्टवेयर रिलीज़ हो चुका है। यह हमारा डेमो वर्जन टूल है, इसके अंदर मैं बता देता हूँ। बहुत सारे गाड़ियों का BS6 का फ्लैशिंग का भी इसके अंदर आ चुका है। चलो ये नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे किस प्रकार से BS6 की फ्लैशिंग होती है। तो मेन आज हमारा पॉइंट ये है, गाड़ी हमारी टोटल कंप्लीट बन पड़ी भी है तो भी आप बहुत इजी तरीके से हमारे MX 900 की मदद से आप गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं, रीजनरेशन भी कर सकते हैं। और कोई भी पार्ट आप इसके अंदर रिप्लेस कर रहे हैं, या ECM हो गया या तुम्हारा क्लस्टर हो गया, क्लस्टर के अंदर तो इसकी कोई कोडिंग नहीं आती है, और तुम्हारा नॉक सेंसर हो गया, या तुम्हारा DPF का टैंक हो गया, टैंक लेवल सेंसर हो गया, और डेल्टा प्रेशर सेंसर हो गया, जो भी आप कुछ भी आप चेंज कर रहे हैं तो बहुत